दोस्तों ये अपना मेड इन जापान का फ्रिज है ये सैनियों का। ये बहुत कम देखने को मिलता है ये। तो जब मैं बाहर का फ्रिज बनाता हूँ ये इसका ऐसा दुबई का, तो लोग हमारे पास ऐसा वाला फ्रिज ज़्यादा भी जाते हैं। ये कंप्रेसर डेड है इसका, तो अभी कंप्रेसर नया ला लिया हूँ। ये 57 नंबर LG का 57 डालूंगा ये कंप्रेसर निकाल के, और इसका कंट्रोलर को चेक करूँगा। अगर इसमें प्रॉब्लम होगा तो इसके जगह पे हम ये 24 डालूंगा, ये 7524 डालूंगा इसके जगह पे। ये देख रहे हैं 7524 डालूंगा, उसके जगह पे डालूंगा। फ्लशिंग करके पूरा अच्छा से इसमें गैस डालूंगा। और बहुत गंदा था, इसको साफ वगैरह कर दिया हूँ। और बहुत स्ट्रांग रहता है ये फ्रिज। कैलविनेटर और सैनियो सेम